पुरुष ने विमान की असावधानी का लाभ उठाया और आपातकालीन निकास खिड़की खोल दी, जिससे सभी को विमान से बाहर निकाल दिया गया। लेकिन क्या यह वास्तव में संभव है? वास्तव में निकास खिड़की खोलना बहुत मुश्किल है। ऐसा इसलिए है क्योंकि विमान के बाहर बहुत अधिक दबाव होता है, जो निकास खिड़की को कसकर बंद कर देता है। विमान के उतरने के बाद ही इसे आसानी से खोला जा सकता है। एयर होस्टेस के निर्देशों का पालन करें। निकास खिड़की को तोड़ने की कोशिश न करें। विमान पास के हवाई अड्डे पर उतरेगा, तुम्हारी मम्मी पापा की कसम। सब्सक्राइब करो।